सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? ठीक होंगे, हाई हो, बढ़िया होंगे, बढ़िया रहेंगे गाइस। मैं ना अभी सो रहा था अपने घर में, दूसरे वाले घर में। उस घर में तो मेरी शादी है, उस घर में नहीं जाता गाइस। मैं इधर सो रहा हूँ, कोई नहीं है इधर इस रूम में, देखना कोई भी नहीं है यहाँ पे ना। उधर ही है सारे। मैं ना अभी सो रहा था गाइस, मतलब ऊपर से ना आवाज़ आ रही थी रोने की। ऊपर ना, ऊपर छत के ऊपर रो रहा है गाइस। अभी टाइम ना 11 का, वो टाइम 11:30 का टाइम हुआ गाइस। तो मैं ना वहीं पे ऊपर चल के देखती हूँ क्या सच में आती है या नहीं आती। मैं ना सो रहा था अंदर, ये देखो यहाँ पे ना मैं सो रहा था अभी। तो गाइस मैं ना ऊपर चल के देखता हूँ क्या सच में है या नहीं है। डर भी लग रहा मुझे, क्या सच में हो या आई डोंट नो। कैसे मैं ऊपर चलता हूँ। गाइस एक ये फ्लोर है, यहाँ पे भी कोई नहीं रहता। अभी ना गाइस बच्चों की गाइस अभी ना बच्चों की रोने की आवाज़ आ रही है। गाइस आप वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो यार। गाइस अभी फिर ऊपर जा रहा हूँ मैं। गाइस अभी ना सो नीचे रोने की आवाज़ आ रही थी। ये देखो गाइस कोई नहीं है यहाँ पे, कोई भी। नीचे चलो भाई, यहाँ पे ना सब सो रहे हैं, कोई नहीं जग रहा, कोई। ऐसे ही प्यार सा यूट्यूब वीडियो भी नहीं रिकमेंड कर रहा है मेरी अभी तक। कोई है यहाँ पे?